मेरा नाम अंकित लारे है और मैं अपनी कुछ रचनाएं आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूं। इसमें जो भी त्रुटि हो मुझे क्षमा कीजिए। बालाघाट वालों का जिस तरह एटीट्यूड रहा है उसी पर मैंने कुछ लिखा है और बालाघाट से शुरुआत करना चाहूँगा। सुनिए। मैं हाथों में खंजर पकड़ जुबाएं शमशीर बता सकता हूँ। मैं हाथों में खंजर पकड़ जुबाएं शमशीर बता सकता हूँ। कोई बहरा हो इस महफिल में मैं उसे प्रेम की भाषा समझा सकता हूँ। और कोई कुछ कह दे इस पावन सी भूमि के बारे में, छोरा बालाघाटी हूँ, औकात दिखा सकता हूँ। अब मेरा सच्चा प्यार माँ है तो मैं अब माँ पे ही सुनाना चाहूँगा। माँ से शुरुआत करता हूँ कि जिसके छूने से घाव भर जाए कुछ खास मरहम लाकर बताओ। और अगर इस जहाँ में कहीं जन्नत हो तो फिर मेरी माँ के सामने लाकर बताओ। कि आफतों की उलझन से जूझ कर आइए और खुदा क्या लिखेगा, मेरी माँ ने मेरी तकदीर बनाई है। और मेरे आंखों में आंसू दिखे तो वो बवाल मचा देती है। वो मेरे खातिर अपनी खुशियों को भी भुला देती है। और सती सावित्री की तरह है मगर बात इस जान की हो तो त्रिकाल रूप दिखा देती है। महादेव जैसे तक को हिला देती है कि सारे जहां की खूबसूरती भी फीकी लगती है माँ के माथे पर जब टिकली लगती है। जब मेरी माँ के माथे पर टिकली लगती है और ये हसरतें भी दुआएं मांगती है जब माँ काजल लगाती है। और नवनीतों की प्रीत से प्रेम भरे गीत भी अब अच्छे नहीं लगते। गाने बहुत सुने हैं पर माँ की लोरी से मुझे अब भी कोई संगीत नहीं लगते। कि मुझसे लिपटी हुई बलाओं को झकझोरते देखा है। मेरी बुराई करने वालों को कोसते देखा है। और यूं तो दीपक बुझ जाता पर उसकी फिराक के आगे दुर्घटना को घुटने टेकते देखा है। जनाब मैंने जन्नत नहीं देखा, मैंने माँ देखा है। और कि खुदा के दर से भी हर पल सदाएं आती है। इतनी बरकत है लोगों की दुआएं आती है। और मियाँ उठाकर कलम जो लिखता हूँ मैं माँ का नाम, जन्नत से बहकर यहाँ हवाएं आती है। और एक पिता पर भी हो जाए कि खुशी के अरमानों को पिघलते देखा है। चिताएं जलती हुई बहुत देखी होगी तुमने। मैंने जान को जान से रूठते देखा है, उसे जीते जी मरते देखा है। और जो बाप कभी नहीं रोए, बेटी की विदाई में उस बाप को भी रोते देखा है। अब जिस तरह का माहौल है उस पर मोहब्बत पे सुनाना चाहूँगा। सुनिए। आजकल नशे के किस्से में मेरा हिस्सा सबसे ज़्यादा है। आजकल नशे के किस्से में मेरा हिस्सा सबसे ज़्यादा है। और दोस्त पूछते हैं पहले बियर नहीं पीता था, आजकल मऊआ ही घटक जाता है और बहुत दुबल सा गया है। कुछ खाता पीता भी है या भूखा ही सो जाता है। मेरा जवाब रहता है जिन आंखों में रंगीन सपने होते थे अब उनमें आंख भरे अंगारे हैं। जिसे जिंदगी समझाता उसी ने किया मौत के हवाले हैं। और मोहब्बत पर ही सुना रहा हूँ कि मंद मुस्कान भी चहक रही होगी मेरे नाम की मेहंदी लगाई थी चुप पर। लगता है वो अब भी महक रही होगी। और ये हसरत देख कुदरत भी धड़क रहा होगा और सोच रहा होगा। इन हाथों के नर्म मिजाज से मूरत बनाई थी, इसी मूरत की सूरत ने धरती पर माया का जाल बना दिया। कमबख्त जवानों तक तो सही था, इसने बूढ़ों को तक बहका दिया था। कि जो बार बार हो जाए उसे मुलाकात कहते हैं। और जो पहली नजर में हो जाए उसे प्यार कहते हैं। कि जिसने जिधर आंख मारी उधर ही एग्रीमेंट हो जाए। और सामान अच्छा हो तो फिर परमानेंट हो जाए। और हलचल इलाके में खुलेआम हो जाए। तो घर से बाहर निकल तो सही, तेरे बाप की प्रॉपर्टी भी मेरे नाम हो जाए। और मैं आंखों में गम दिल में दर्द मोहब्बत रखता हूँ। खर्चा नहीं है मेरा, मैं पर्स में तेरा फोटो रखता हूँ। और दिल का घर मकान बन गया है। सजाने का कोई सामान नहीं,
मैं दिल की दीवारों पर कीले ठोक तेरी तस्वीर रखता हूँ, तेरी तस्वीर रखता हूँ। और थोड़ा खुददार शायर की तरह सुनाना चाहूँगा कि मुझे बर्बाद कर साकी, मुझे बर्बाद कर साकी, तू भी आगाज हो जाना, एक से मन नहीं भरा जिधर चाहे उधर जाना। और अब सुन ही लिया है कि तेरी शक्ल से भी नफरत है मुझे, तो देखना आईना और आईने पर ही थूक जाना, तो देखना आईना और आईने पर ही थूक जाना। अब वो मुझे छोड़कर जाने की बात करती है, तो मैंने लिखा है उस पर कुछ उसकी खूबसूरती भी बयां करूँगा 2-3 पंक्तियों में। उसके आंखों का काजल था, उसके आंखों का काजल था मानो कोई अंधेरे जैसा, चेहरे का नूर था कोई सवेरे जैसा। यार अब जा ही रही हो तो एक बात सुनती जाओ, अब एक ही पटाना लेकिन मेरे जैसा, अब एक ही पटाना लेकिन मेरे जैसा। मेरा हर अल्फाज तेरा दीदार करता है, मेरा हर अल्फाज तेरा दीदार करता है, कमबख्त मेरा मन हर शायरी लिखने में तुझे याद करता है। और जो तू मेरे नजरों में चढ़कर दिल से उतर गई, होता है जिक्र जब भी मोहब्बत का, तुझे छोड़ खुद कोई बदनाम करता है, तुझे छोड़ खुद कोई बदनाम करता है। मेरे जिंदगी के फितूर में, मेरे जिंदगी के फितूर में एक तू दस्तूर रहे, मेरा मन तुझ संग रास रचाने आतुर रहे। और एक दिन तेरे माँ बाप भी मुझे बेटे की तरह चाहेंगे, पर तेरे मांग में मेरे नाम का सिंदूर तो रहे। मैंने तेरे खातिर खुद के घर को मैखाना बना रखा है, मैंने तेरे खातिर खुद के घर को मैखाना बना रखा है, बुलंदियों से ऊपर आसमान को आसियाना बना रखा है। और एक तू गई तो क्या हुआ, और एक तू गई तो क्या हुआ, तेरे बाद भी मेरी शायरी ने लोगों को दीवाना बना रखा है। अब एक और खुद दर्द की तरह सुनाना चाहूँगा कि आशिकों के मोहल्ले में दंगा करते हैं लोग, अब इश्क के नाम पर भी धंधा करते हैं। और ये हैवानियत हसीनाओं की, ये खुद का पेट भरने देह व्यापार करते हैं। और इनका खुद का ठिकाना नहीं, दूसरे के ठिकाने तबाह कर जाती है। और अब लड़कियां इश्क का घमंड करके लौंडों की जिंदगी झंड कर जाती है। अब लड़कियां इश्क का घमंड करके लौंडों की जिंदगी झंड कर जाती है। निगाहों से दूर है, निगाहों से दूर है, पर वो भी मजबूर है, किसी बात की नहीं वो मेरी है, मुझे इसी बात का गुरूर है। और जंग छिड़ी है कुछ दोस्तों में उसे अपना बनाने की, सबके इज़हार से दूर लगता है वो मेरी मोहब्बत में चूर है। और एक कि खुद की तन्हाइयों से भी, और खुद की तन्हाइयों से जूझ कर भी खुशी बांट दी है, अपने हाथों से उसके नाम की लकीरें छाट दी है। अब लगता है आखिरी सांसों में भी उसका ख्याल आएगा, मोहब्बत में जख्म खास दिए। हम अपने ही हाथों अपना कर्म लिखते हैं, हालांकि संभव नहीं है उनसे मिलना, पर फिर भी हम ऐसा भरम रखते हैं। और बेवफा जल्दी भूल जाती है, मोहब्बत हमसे भुलाना मुमकिन नहीं। हम बुलाने के लिए 2-3 जाम पीकर भी शाम का इंतजाम रखते हैं। हम तुम मिले और एक कहानी बन गई, वो सवर कर आई तो जिंदगानी बन गई। और मैंने मोहब्बत को अल्फाजों से जो सजाया, एक भोली भाली सी लड़की प्रेम दीवानी बन गई। थैंक यू।